जो आपका ये मुर्गियों वाला सेक्शन है उसके बारे में ज़रा बताएं। मैं बताता हूँ। ये इसमें एक लिली फ्लावर है और ये ताज जो है जिसके सर पे जो है ना वो बना हुआ है ताज सा, ये इसको पॉलिश है। पॉलिश के भी बच्चे हैं, 2-2 महीने के हैं। और ये जो है ना बेंटम है। अच्छा, ये देसी नस्लें पाकिस्तान की है, ये बाहर से इंपोर्ट हुई? ये इम्पोर्टेड है सारी जो है ना। अच्छा, अभी व्यूअर्स हम आपको जितनी भी हमारे पास ये डिफरेंट जनरेशन्स हैं मुर्गियों की वो हम आपको दिखाते हैं। आए में हम आपको नेक्स्ट सेटअप पे लेके जाते हैं। आए तो फिलहाल साहब ये जो है ये बेंटम है वाइट, जिसमें वो चूजे से ब्लैक, ये वाइट में है, बड़े हैं ये। अच्छा पेयर है, हाँ, अंडों वाला। सही सही। तो अभी इन्होंने अंडे दिए में? नहीं अभी नहीं दिए इसमें, अभी ये स्टार्ट करना है स्मार्टी ने। ठीक है, तैयार है। और ये असील है, खामोश हो जाए, अब बताएं। ये असील है इसमें। ठीक है, साथ इसके वो मुर्गी है, ये पेशावरी नस्ल है, फाइटर नस्ल है इसकी। अच्छा, ये आपने सेल के लिए लाए हुए हैं या ये ब्रीड के लिए? बड़ा है। इसका ये होता है कि जो है ना ये अब ज़रा एजिड है, लेकिन ये कि बड़ा है अंडे फर्टाइल करने के लिए ज़बरदस्त है ये। इसके मेरे पास बच्चे हैं। बड़ा मुर्गा है। ये आप सेल भी करते हैं इनके बच्चे? हाँ, ये मेरे पास बफ है, ये मैं बच्चे लेके आया था 2-2 दिन के। अब ये मेरे पास बड़ी बड़ी मुर्गियाँ तैयार हो गई हैं, 4 मेरे पास मादी हैं, बाकी मैं। ये जर्मन को आप मेरे ख्याल से आपने हाँ, बताया था मुझे। ये जर्मन ये 4 हैं अब आपके पास? हाँ, ये 4 मुर्गियाँ हैं बस मेरे पास। बाकी मैं इसके जो दूसरे कलर्स में थे वो मैं सेल कर दिए। मैंने सिर्फ गोल्डन रखे हैं अपने पास। और इसमें ये मेरे पास सारे असील हैं, इसमें इनके बच्चे निकले हुए हैं। माशाल्लाह, ठीक हो। तो आप देख रहे हैं कि डिफरेंट वैरायटी ऑफ चिकन अवेलेबल है। अगर आप इनकी बच्चे परचेज़ करना चाहते हैं तो हमसे रब्ता कर सकते हैं। ये मैंने देसी का बनाया हुआ है अंडों का। इसमें भी ये सामने एक असील का बच्चा बैठा हुआ है बड़ा। ये है जी सही का। ये देखिए मुर्गियाँ अपने अपनी वो बैठी हुई। माशाल्लाह माशाल्लाह। आप ये भी ब्रीड कर रहे हैं? हाँ, ये तो अंडे देती हैं डेली। ठीक है, तो आप इनके अंडे फिर सेल करते हैं? हाँ। देसी अंडे, ठीक है। अगर आपको देसी अंडे भी चाहिए तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। रात में